अब ये क्या क्या वीडियो क्या बना रहे भाई? क्या है भैया, डरा धमका के ट्रैक्टर बेच रहे हो क्या? ऐसा क्या दम है है ट्रैक्टर में, मेरे ट्रैक्टर में दम है। क्या आप है आइए, ऐसा? मैं बताता हूँ, इधर आओ। 6 साल की वारंटी है मेरे ट्रैक्टर में, 6 साल की। तो एक ही ट्रैक्टर देता है क्या बस महिंद्रा? महिंद्रा 6 साल की वारंटी देता है भाई साहब। अच्छा। इसके बाद में इसमें फ्रंट पीटीओ आता है, अगला फ्रंट एक्सेल एडजस्टेबल आता है। अच्छा। इसके बाद में यदि आप 2 व्हील ट्रैक्टर ले रहे हैं हमारा नोवो 605, हाँ। तो आपको यदि 5 साल या 2 साल या 10 साल बाद में 4 व्हील बनाना है, हाँ। तो उसके लिए आपको ट्रैक्टर बदलने की जरूरत नहीं भाई साहब। ऐसा क्या करोगे इसमें? इसमें हम इसी को 2 व्हील का 4 व्हील बना देंगे। अच्छा, ये वो- अदर किसी भी ट्रैक्टर में ये टेक्नोलॉजी नहीं मिलेगी आपको। मतलब इसको आपको वो एक्स्ट्रा पैसे देने की मतलब अभी जरूरत नहीं अभी है। आपको 2 व्हील की जरूरत है, आप 2 व्हील चलाओ। हाँ। यदि आपको 5 साल बाद में 4 व्हील की जरूरत है, तो उस दिन आपको ट्रैक्टर बदलने की जरूरत नहीं है। हम इसी ट्रैक्टर को 4 व्हील बना देंगे। अच्छा, उसमें कीमत का क्या अंतर आएगा उसमें लगभग? लगभग 1.5 लाख रुपए की किट आएगी, कंपनी किट हाँ। 4 व्हील की, वो हम इसमें लगा के आपको 4 व्हील बना देंगे। अच्छा, ये ट्रैक्टर की कीमत क्या होने वाली है वो भी एक बार आप बता दो। ये आपको पड़ेगा 8,70,000 का विथ कैनोपी आरटीओ इंश्योरेंस के साथ। तो ये कहाँ से करा सकते हो और ये ट्रैक्टर कहाँ से ले सकते हैं? ये आपको मिलेगा पृथ्वी एग्रोटेक, इंदौर रोड, साई मंदिर के पास, इंदौर रोड, हरदा।